मैंने अपने बालों को कॉम्ब कर लिया है और मेरे बाल पूरे तरीके से ड्राई हैं। और आप लोग जो बोलते हैं कि हेयर फॉल, तो अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि मुझे कितना हेयर फॉल है। आप यकीन भी नहीं करेंगे। देखिए पूरे तरीके से उलझे हुए बाल थे और मैंने कल ही कॉम्ब किया था अपने बालों में, और अभी जो मेरे कॉम्ब से बाल निकले हैं वो ये बाल निकले हैं। तो इतने से बाल निकलना हेयर फॉल नहीं होता है, ये नॉर्मल है। 2 4 10 5 बाल तो निकलने भी चाहिए, और अगर एक भी बाल नहीं निकलेगा तो इस तरीके से तो फिर हमारे स्कैल्प पे बहुत ही ज़्यादा हेयर हो जाएंगे। तो आप लोगों ने बोला था कि ड्राई हेयर में फ्रंट कॉम्बिंग कीजिए, तो इसीलिए मैंने इस वीडियो को बनाया है। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। लेकिन सबसे ज़्यादा मुझे खुशी इस बात की है, जिस दिन से मैंने अपना चैनल ये चलाया है, मतलब वीडियो अपलोड करना स्टार्ट किया है, उस दिन से लेके आज तक जितनी भी रेमेडीज, जितनी भी एप्लीकेशन मैंने अपने बालों में यूज़ की हैं, सीरियसली तब से मेरे बाल बहुत ही ज़्यादा चेंज हो चुके हैं। ये देखो, शायद आपको कैमरा में नहीं दिखे, लेकिन बालों में बहुत ही अच्छा रिजल्ट है नेचुरल चीज़ों का। बहुत सिल्की, बहुत सॉफ्ट बाल मेरे हो गए हैं अभी। तो प्लीज़ जो एप्लीकेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, आप भी उन्हें यूज किया करो। तो इस वीडियो को तो रखेंगे इतना ही। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ ऑयलिंग लेके, क्योंकि ऑयलिंग पे फिर से रिक्वेस्ट आ रही है। तो नेक्स्ट वीडियो जो होने वाला है वो ऑयलिंग पे होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना और वीडियो को शेयर भी कर देना। ठीक है, फिर नमस्कार, बाय बाय।